एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना अथवा आगामी दिन में ओडिशा प्रबल वर्षा को नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर ओडिशा केतेक जिला वार्निंग जारी होइछि। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली उपकूल ओडिशा समेत अभ्यंतरीण ओडिशार किछि स्थान में काम भाम वर्षार संभावना रही। तेबे जदि यही वर्षा हुए तेबे ओडिशार केउ सब जिले में केते प्रतिशत प्रभाव पकेब एवं यही वर्षा केबे होइछि ताने वीडियो संपूर्ण अपडेट पाई परिबे। ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहाँ फल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम हम चैनल रे आपण पाई परिबे। तबे लेट न कर चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली मंगलवार सकाल उपकूल ओडिशा और अभ्यंतरीण ओडिशार किछि स्थान में काम भाम वर्षा होइतिला, किंतु आज यही वर्षा जारी रही बोली जना पड़िछि। आसंता 5 दिन जाए राज्य में पाग कोहला रहिबा सहित पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। आज सकाळे राजधानी विभिन्न स्थान में वर्षा होइतिबा जना पड़िछि। पुरी, खोर्धा, कटक, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, जाजपुर, नयगढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, बालेश्वर एवं भद्रक जिले में कोहला पाग रहितिला। 3 ରୁ 5 डिग्री पर्यंत तापमात्रा ह्रास पाइबा नहीं आकलन कर तेबे एतिसह दिनर तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री बढ़िबा नहीं संभावना रही। एने पूर्वानुमान करिछि आंचलिक जलवायु केन्द्र। विशेषकर सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, बरगढ़, नुआपड़ा, बलांगीर, संबलपुर एवं सोनपुर, देवगढ़ और केन्दुझर जिले में शीतर प्रकोप अधिक रहिबार जनापड़ी। तेबे आगामी दिन में उपकूल ओडिशा रे यह वर्षा धीरे धीरे हम बोली जनापड़ी। तेबे से आपण मैंने अलर्ट रुहतु। तेबे आपण मैंने क्यों जिलूर आम भिडियो को देखुंते, आपण अंचल में वर्षार परिमाण केम रही वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जनातु। तेबे यह आज मुख्य खबर। जदि वीडियो आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी मान सहित वीडियो को अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करूँ। जदि आम चैनल अच्छे प्रथम थर आम चैनल वीडियो देखुंते चैनल टी सब्सक्राइब कर पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहाँ फल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट, मिलन, ओडिशा।